Hello students, welcome back to our YouTube channel A and Learning। आज की वीडियो में हम इंग्लिश राइम पढ़ेंगे 1 2 बकल माई शू। लेट्स स्टार्ट द वीडियो। 1 2 बकल माई शू, 3 4 shut the door, 5 6 pick up sticks, 7 8 lay them straight, 9 10 a big fat hen। Let's repeat us। 1 2 buckle my shoe, 3 4 shut the door, 5 6 pick up sticks, 7 8 lay them straight, 9 10 a big fat hen। सभी स्टूडेंट्स ने ये जो राइम है अच्छे से रीड करनी है। ऐसी और अच्छी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। हैव अ नाइस डे।